गाइस कैसे हो। सो गाइस मैं अभी एक जगह में आया हुआ था और मैंने एक पपी को देखा। वो इंडियन ही पपी है, तो मुझे नहीं लगा कि वो इंडियन डॉग की पपी है, मुझे लगा कि वो रॉटविलर की पपी है। तो इन लोग यहाँ पे रखे हुए हैं उनको। तो चलिए दिखाता हूँ उस पपी को। बहुत क्यूट है गाइस, बहुत ज़्यादा। चलिए देखते हैं। देख सकते हो इस पपी को। मुझे एक बार में लगा ही नहीं कि ये इंडियन पपी है, मुझे लगा कि ये रॉटविलर की पपी है और बहुत क्यूट है गाइस। इसके चेहरे को अब देखो ना, कितनी एग्रेसिव लगती है अभी से। अब बड़ा होगा तो कितना खूबसूरत लगेगा देखने में ये। और गाइस मैं आप लोग से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, जितना हो सके गाइस आप लोग भी स्ट्रीट डॉग की पपी को एडॉप्ट करें, उनको भी एक परिवार दें। तो जितना हो सके गाइस उनको प्यार दें और स्ट्रीट डॉग को सपोर्ट करें गाइस। जैसे इन लोगों ने सपोर्ट किया, इनको लेके आए और इनको भी घर मिल गया, परिवार मिल गया, तो बहुत खुश है यहाँ पे आकर। इस बहुत क्यूट देख सकते हो, इसे नींद आ रहा है। हेलो क्यूटी, हेलो।